आ जाओ भाई, आज तेरा मोबाइल मैं अनबॉक्स करूंगा। अबे इसके अंदर तो एक और बॉक्स है तो क्या हुआ, उसे भी खोलना। अबे यार कितना बॉक्स डाल कर रखा है, आज तो मेरा दिमाग खराब कर रख देगा। एक और बॉक्स है, अब की बार नहीं निकला तो इसे चाकू से काट कर रख दूंगा। अरे ये लास्ट बॉक्स है, इसके अंदर अब नहीं होगा भाई। तू छोड़, ये ऐसे अनबॉक्स नहीं होगा, अभी इसे चाकू से ही काट देता हूँ। अबे तू काट क्यों रहा है, इसमें मेरा नया फोन है। अरे खुल ही नहीं रहा तो मैं क्या करूँ। अबे आलू की छिलके, तूने मेरा नया फोन काट दिया।